है दनाक ले रात भर को लगो खुल खुल कर भी। अब तो पता तो है गो कि मैं डॉक्टर के लगा 3-4 दार फिर आओ। अब मैं ठीक नहीं हो रहा तो मैं क्या करूं? हाँ उठा रगा जेजू अच्छे डॉक्टर नो काय न जात जो भैंसों खान जो लंबो पेड़ बे चुरकुटुंगन नो जात। देख तू मोरे लगा लोकल लोकल नहीं करू करे नहीं एक आध दिन में एक आध दिन कर काले हो तुम। देखो तुम ना हमने लोक लोक नहीं करेंगे आई समझ में ठटरी को लगो। तू मोरे लगा चुप रहेगा नहीं एक आध दिन लाद दे दे मुंह में। जब देखो जब बकर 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 लखे रे बकर क्या सी करवे लाद दे दे आज तक कछु तुमने दे पाओ। जब देखो जब मुँह चलवा लो अकेले दुनिया भर को ठटरी को लगो बड़ाऊ। एक काम करो हक दो ये ते हक दो। हक दे सो हम आओ घर आए। ऐसे कैसे हक दे हक दे पेंट उतार के जुआन ये सन्ना रही। अगर जब तू खांसी नहीं उठ रही होती तो अब ना तो तुम वो खा ही लेता। देखो प्राण प्यारी जब से तुम हमारे जीवन में आई जब से हमारे जीवन में दुख के अलावा बचे ही का है। मतलब तुम्हारे अलावा हमारे जीवन में है का? तुम्हें तो है हमारे सुख दुख के साथी है कि नहीं? देखो तुम हमारे लगान रस भरी बात है न फेंको। तुर जाओ सो दवाई करवा ले आओ पिड़वा ले आओ भैंसन मारे अंग्रेसन। मैं तो जा ही रहा हूँ तो जब की तेज लगी चगड़ चगड़ कर भी मुझे वो झूला उठा दे। जब से जाए आई जिंदगी में पूरी जिंदगी की ऐसी तैसी करके रख दई। हाथ तो दारी करे तोरी मुसल्लन की सास। हम ने सन्ना हो चुपचाप कर जाओ दवाई करवावे उमे हम बेलाऊ से ऊपर प्रेस करवा ले जो ठटरी को लगो। दारी मरते ही तो हिरंजम मर जाती उलाहती जब से आई जब से पिरानी पिरान खा रही कहा पते गुटान के तेरे मूरी। काय बच्चा कहते जा रहे हैं? अरे आज 4 दिन से खांसी उठ रही दवाई करवाया डॉक्टर के लगा तो आओ जा बात तो भी हो गई का घर में छूरा गांव में ढंडूरा कछु समझ में नहीं आई यार। तो मैं हो का गो खांसी उठ रही खांसी। अरे जा पियो इसा खांसी वासी सब मिट जे गया जो चेक कर के देखो डिस्पोजल मंगा गया दवाई आओ खांसी की मिट जाए। हाँ सही बताओ सही में लिया तो फिर देखा था ना हम तो धरे हैं एडवांस में। मजा अबे नहीं और खोलें खोलो खोलो।
राम राम भाई साहब, जा रहा है। राम राम। राम राम। कारी इतनी लंबी कैसा हो गई? जो कया पिया है बड़ाऊ। कहा कह रही ठटरी बांध दे। ओके जा। जब देखो जब ये है बताया सारे कितना बोल रही है? तारी मुंह तोड़ दे। ओए माँ बाहर निकल। भाई अरे भाई ओ तारी करूं। दाढ़ी काट दूं बाहर में तो देख। बहुत हो गई तोरी। 50 साल से लगी चगड़ चगड़ कर भी आदमी तो देख ही तू बाहर का। दाढ़ी तो 12 काल आज मैं तोरी चोंच नहीं तोड़ते तो कर। बहुत तना होगा तो अब तू बाहर न कर। मैं बता रहा हूँ। क्या होगा पापा? बेटा पूरे 50 साल बाद आज मैंने तोरी मम्मी को सुधार पाओ। कैसा पापा? खांसी की दवाई से मोड़ा। हमें लगा था पापा दारू पिया है। पापा हमें भी उठ रही खांसी। आए ले बेटा आजा, तू भी लिया दवा। ले आजे। हाउ और लेके हो तेज जे बब्बा वाली तरह। हाउ हाउ आया पापा। हाउ चले जा, मैं आ रहा हूँ। लो पापा। जा बेटा बैठो बैठो बैठो। अरे पापा ऊपर बैठो ऊपर। नहीं पापा पकड़ो जी पकड़ो।
ए उठ पापा हाँ? उठो हाँ? एक बैग और बनाओ। अरे पागल मागल होगा का? हाँ, एक बैग और बनाओ। पानी बना रहा है अब? अरे गाड़ अड़ाए में हाँ जो ना ना हाँ तो और दारू बनाओ। अब नहीं ना, ले आओ जाओ। कैसे ले जाओ? हाँ ले आओ दुकानदार से। भागे कैसे? तेरी माँ की पापा अपन ने तो क्या कर रहा है? उतर गई। आओ चलो तो घर चले।